أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear students, today we will read a poem from the poetry section, poem number 5 by Kamala Das. The title of the poem is My Mother at 66. इससे पहले कि हम पोएम को पढ़ेंगे और इसकी एक्सप्लेनेशन मैं आपको बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले हमें कमला दास की ज़िंदगी के बारे में, यानी कमला दास कौन है उसकी क्या कंट्रीब्यूशन है इंग्लिश पोएट्री के लिए, इंग्लिश लिटरेचर के लिए. कमला दास वाज बॉर्न इन 31 मार्च 1934. शी वाज एन इंडियन राइटर हु रोट इन इंग्लिश एंड मलयालम, हर नेटिव लैंग्वेज. इन्हें कमला दास का जन्म 31 मार्च 1934 को हुआ था. वो एक हिंदुस्तानी शायरा थी, इंग्लिश शायरा थी. इंग्लिश के अलावा उसने मलयालम में, यानी अपनी नेटिव जो उसकी अपनी मुकामी जबान थी, उसमें भी उसने लिखा था. हर पॉपुलरिटी इन केरला इज़ बेस्ड चीफली ऑन हर शॉर्ट स्टोरीज एंड ऑटोबायोग्राफी. यानी उसकी शोहरत जो केरला में थी, उसकी बुनियाद खासकर किस चीज़ पर थी, यानी शॉर्ट स्टोरीज़ और ऑटोबायोग्राफी के लिए उसकी केरला में शोहरत हासिल इसको थी. शी एम्बर्स्ड इस्लाम इन 1999 एट द एज ऑफ 65. यानी उसने इस्लाम 65 साल की उम्र में उसने इस्लाम कबूल कर लिया. एंड एज्यूम्ड द नेम कमला सुरैया, और इसके बाद उसने अपना नाम कमला सुरैया रखा. एट द एज ऑफ 75 शी डाइड एट ए हॉस्पिटल इन पुणे ऑन 31 मई 2009. इसके बाद यानी 75 साल की उम्र में कमला दास का देहांत हो गया एक हॉस्पिटल में, जो कि पुणे में था, पुणे में है. यानी 31 मई 2009 को उसका इंतकाल हो गया. तो ये था मुख्तसर कमला दास की हालात ज़िंदगी, यानी उसकी लाइफ अकाउंट पर सरसरी मैंने आपको ये इसके बारे में आपको जानकारी दी. इसके बाद पोएम की इंट्रोडक्शन इस तरह है. द पोएम माई मदर एट 66 बाय कमला दास इज ए शॉर्ट पोएम विच रिवॉल्व्स अराउंड द थीम ऑफ एजिंग एंड द फियर दैट एडहर्स टू इट्स लॉस एंड सेपरेशन. इट इज ए सेंटिमेंटल अकाउंट ऑफ द मदर्स अप्रोचिंग डेथ थ्रू द लेंस ऑफ ए डॉटर. यानी जो पोएम जिसका टाइटल है माई मदर एट 66, शायरा ने इसको यानी अनोखी तरतीब में लिखकर बहुत दिलचस्प बनाया है. ये सारी नज़म बढ़ापे और बढ़ती उम्र और इसी मुतलिक हालात से ताल्लुक़ रखती हैं, इसके मुतलिक और इसी के मुतलिक हालात से ताल्लुक़ रखती हैं. शायरा जज्बाती अंदाज में बयान करती है कि इसकी वालदा मौत के करीब है. इट वाज ए फ्राइडे मॉर्निंग, द पोइट वाज ड्राइविंग टू द कोचिन एयरपोर्ट. हर 66 इयर्स ओल्ड मदर वाज सिटिंग beside her.
یعنی یہ جمعہ کی صبح تھی جبکہ شاعرہ اپنی کار میں کوچن ایئرپورٹ کی طرف جا رہی تھی اور اس کے ساتھ اس کی 66 سالہ بوڑھی ماں جو اس کے بغل میں بیٹھی تھی اسی گاڑی میں اسی کار میں. دا پوئٹ ٹرن ٹو لک ایٹ ہر مدر. پوئٹ نے گھوم کر اپنی مدر کی طرف یعنی گردن اپنی گھمائی اپنی ماں کی طرف. شی سا دیٹ دا مدر لکڈ ایز پیل ایز ڈیتھ. اس نے دیکھا کہ وہ اپنی ماں کو کیسا انہوں نے پایا کہ اس کی ماں یعنی وہ پیلی, اس کا چہرہ پیلا پڑ گیا تھا, یعنی اس کا چہرہ زرد ہو گیا تھا اور ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ وہ شاید مر جائے گی. سیڈ تھاٹ کیم ان ٹو دا پوئٹس مائنڈ. تو اس سے شاعرہ کے دماغ میں ایک دکھی خیال پیدا ہوا, اس کے دماغ میں ایک دکھ بھرا خیال پیدا ہو گیا اس کو. بٹ سون شی ڈرو دس تھاٹ اوے اینڈ اسٹارٹیڈ لکنگ ایٹ دا ٹریز دیٹ سیم ٹو بی رننگ فاسٹ. تو اس کے بعد اس نے اپنے دماغ سے یعنی اس دکھ کو یعنی نکال دیا اور اس نے شروع کیا یعنی اپنی گاڑی سے گاڑی کے شیشے سے وہ باہر کی طرف دیکھنے لگی, یعنی ٹریز کی طرف, پودوں کی طرف, درختوں کی طرف. دیٹ سیم ٹو بی رننگ فاسٹ, جو ایسے لگ رہے تھے وہ تیزی کے ساتھ بھاگ رہے تھے یا دوڑ رہے تھے. شی سا چلڈرن رننگ آؤٹ آف دیئر ہومز ان جوائے. اس نے باہر دیکھا کہ بچے اپنے گھروں سے یعنی خوشی خوشی وہ اپنے گھروں سے باہر آ رہے تھے. آفٹر ریچنگ دا ایئرپورٹ دا پوائنٹ وینٹ تھرو دا سیکورٹی چیک. اس کے بعد جب شاعرہ کوچن ایئرپورٹ پر پہنچ گئی تو وہاں پر اس کو سیکورٹی چیک کے دوران گزرنا پڑا. سٹینڈنگ اے فیو یارڈس اوے, اور اس کی ماں کچھ گز اس سے دور تھی. شی اگین لکڈ ایٹ ہر مدر. اس نے پھر اپنی ماں کی طرف دیکھا. دا مدر لکڈ ویری پیل اینڈ ویک, یعنی اس کی ماں پھر اس کو کیسے پایا, کیسے دیکھا کہ وہ کیسی لگ رہی تھی, یعنی پھر اس کے چہرے پر زردی کے آثار نمودار تھے. اینڈ وہ ویک لگ رہی تھی, بالکل کمزور لگ رہی تھی. بٹ دا پوائٹ سیڈ نتھنگ, مگر شاعرہ نے کچھ نہیں کہا. بٹ دس صرف یہ کہا, سی یو سون اما میں آپ سے جلدی ملوں گا, یا مجھے آپ سے جلدی ملاقات ہوگی. دا پوائٹ دا شی سمائلڈ اینڈ سمائلڈ اینڈ سمائلڈ. یعنی اس کے بعد شاعرہ یعنی کملا داس مسکراتی رہی. دیٹ واز آل شی ڈیڈ, بس اتنا ہی کچھ وہ کر سکی. تو یہ تھی اس پوئم کی انٹروڈکشن. اب ہم اس پوئم کی ایکسپلینیشن اس کو ریڈ کریں گے. اس کے بعد ہم اس کی ایکسپلینیشن ساتھ میں اس کی ایکسپلینیشن آپ کو بتاؤں گا. تو اس پوئم کی کل اس کے تین سٹنزاز ہیں. فرسٹ سٹنزا میں شاعر ایسے مخاطب ہے, یعنی اپنی ماں کے بارے میں وہ ایسے فرماتے ہیں, ڈرائیونگ فرام مائی پیرنٹس ہوم ٹو کوچن
लास्ट फ्राइडे मॉर्निंग ड्राइविंग फ्रॉम माय पेरेंट्स होम टू कोचिन लास्ट फ्राइडे मॉर्निंग, यानी शायरा अपने वालिदीन के घर से कोचिन एयरपोर्ट की तरफ अपनी कार में यानी जुमा की सुबह को जा रही थी। आई सा माय मदर बिसाइड मी, और जब वो गाड़ी चला रही थी तो शायरा यानी कमला दास अपनी माँ को अपने बगल में यानी अपने साथ सीट में दूसरी तरफ यानी उसको देखती है। डोज ओपन माउथड ही फेस एक्शन हर फेस एक्शन लाइक दैट, यानी वो डोज का मतलब है ओंगना, यानी डोज का मतलब है टू हैव ए लाइट स्लीप डोज टू हैव ए लाइट स्लीप यानी हल्की नींद, यानी वो क्या देख रही थी अपनी माँ को जो उसके बगल में थी, यानी वो हल्की नींद में थी। ओपन माउथ उसका मुंह खुला हुआ था, हर फेस एक्शन लाइक दैट यानी उसका चेहरा जर्द या पीला था। ऑफ ए कॉर्पस यानी ऐसी लग रही थी उसकी माँ जैसे कि कॉर्पस, एशन का मतलब है पेल, यानी उसका चेहरा जर्द लग रहा था, यानी वो जर्द था उसका चेहरा उसकी माँ का, कमला दास की, यानी लाइक दैट ऑफ ए कॉर्पस यानी जैसे कि कॉर्पस था, जैसे कि एक ये लाश थी, यानी ऐसी हालत थी उसकी माँ की जब वो ओंग रही थी या उसकी नींद यानी उसको क्या उसकी लाइट यानी टू हैव ए लाइट स्लीप यानी उसको उसकी यानी वो नींद में वो यानी उसकी वो नींद आ रही थी और उसका उसका माउथ यानी उसका मुंह खुला हुआ था और ये हर फेस एक्शन लाइक दैट और इसका चेहरा जरद था या पीला था। ऑफ ए कॉर्पस यानी जैसे वो एक लाश थी। एंड रियलाइज्ड विथ पैन तो शायरा क्या करती हैं वो रियलाइज करती हैं यानी वो अब समझने लगी कि यानी उसको ये जो चीज़ें उन्होंने अपनी माँ में देखी तो इससे उसके दिल में यानी उसके दिमाग में दुख उसने महसूस किया। That she was as old as she looked यानी उससे ऐसे लगा कि वो इतनी बूढ़ी हुई चुकी है यानी जो इस वक्त वो लग रही है। यानी दोबारा मैं इस सेंटेंस की तशरीह आपको बताऊंगा। शायरा कोचिन एयरपोर्ट अपने वालिदीन के घर से अपने माँ बाप के घर से कार में सवार होकर कोचिन जा रही थी, एयरपोर्ट की तरफ जा रही थी जहाँ से इसको एक फ्लाइट पकड़नी थी। सो जुमा की सुबह थी और इसकी माँ भी इसकी बगल में बैठी हुई थी। वो शायरा को अलविदा कहने के लिए हवाई अड्डे पर जा रही थी लेकिन जब शायरा ने अपनी माँ को देखने के लिए इसकी तरफ अपना सर घुमाया तो इसने देखा कि इसकी माँ ओंग रही थी, उसका मुंह खुला हुआ था और इसका चेहरा एक मुर्दे के चेहरे जैसा बहुत ही पीला लग रहा था। एक तकलीफ देह ख्याल शायरा के दिल में आया, मन में आया, इसे महसूस हो गया
कि इसकी माँ बूढ़ी हो गई थी और अब उसे ज़्यादा देर तक ज़िंदा नहीं रहना था। तो ये चीज़ें शायर यानी कमला दास इस स्टेंजा में इन लाइनस में अपनी माँ को देखकर यानी अखज करती थी। तो दूसरा स्टेंजा, बट सून पुट दैट थॉट अवे एंड लुकड आउट एट यंग, मगर जल्दी शायरा ने अपनी माँ के पहले पड़े हुए और बूढ़े चेहरे के ख्याल को अपने मन से निकाल दिया। यानी बट सून पुट दैट थॉट अवे एंड लुकड आउट एट यंग, तो यानी शायरा ने अपने उस यानी उस दुखी ख्याल को अपने दिमाग से निकाल दिया जो इसको यानी उसके माँ को देखकर उसकी माँ को अपनी माँ को देखकर उसके दिल में उसके दिमाग में पैदा हो गया था। एंड लुकड आउट एट यंग, तो इसके बाद क्या किया शायरा ने, वो बाहर की तरफ यानी उगे हुए छोटे छोटे दरख्तों को देखने लगी। ट्रीज स्प्रिंटिंग मीनस यानी वो यंग यानी वो छोटे छोटे दरख्त क्या कर रहे थे, वो स्प्रिंटिंग यानी जैसे वो भाग रही थी दौड़ रही थी। स्प्रिंटिंग का मीनस स्प्रिंटिंग यानी रनिंग रन फास्ट यानी वो तेज़ी से दौड़ रही थी या भाग रही थी। द मैरी चिल्ड्रन यानी स्पेलिंग मैरी चिल्ड्रन यानी जो खुश यानी बच्चे यानी बहुत तादाद में घरों से बच्चे खुशी खुशी बाहर आ रही थी। यानी स्पेलिंग मीनस बहुत तादाद में या इन्हें टू कॉज टू बी फॉलो या मूव स्पेलिंग टू कॉज टू फॉलो या मूव यानी बहुत तादाद में बाहर आना। तो गाड़ी की खिड़की से उन्होंने एक तो छोटे छोटे पौधों को तेज़ी से भागते हुए देखा है, इसके अलावा यानी खुशी खुशी यानी बहुत तादाद में घरों से बाहर आके बच्चों को देखा है। आउट ऑफ दियर होम्स जो अपने घरों से बाहर आ रही थी। बट आफ्टर द एयरपोर्ट्स सिक्योरिटी चेक, मगर इसके बाद जब शायरा यानी कोचिन एयरपोर्ट के चेक पॉइंट पर पहुंची, तो चेक यानी वहाँ पर उसकी वो चेक वगैरह मुआयना करने के बाद स्टैंडिंग ए फ्यू यार्ड्स यानी उसकी माँ उसे कुछ गज दूर थी। अवे आई लुकड अगेन एट हर, तो शायरा कहती हैं कि यानी उस चेक के बाद यानी मेरी माँ मुझसे कुछ गज के फैसले पर थी यानी कम ही दूरी पर थी, तो मैं फिर उसकी तरफ देखने लगी। तो तीसरी सेंटेंजा में वैन पेल यानी उसने अपनी माँ को कैसे पाया, जब उसने एयरपोर्ट के चेक पॉइंट से गुज़रने के बाद अपनी माँ की तरफ दोबारा देखा तो उसकी माँ यानी कमज़ोर वैन मीनस वीक या कमज़ोर, पेल तो वो वैसे ही यानी ज़रद जिस तरह से पहली बार उसने गाड़ी में उसको ज़रद उसका चेहरा देखा उसी तरह से इस बार भी वो वैसे ही उसका चेहरा ज़रद और उसका जिस्म कमज़ोरी के आसार उसके चेहरे पर नमूदार थे। एज ए लेट विंटर्स मून एंड फेल्ट दैट ओल्ड, तो यहाँ पर शायरा कहती हैं कि जैसा कि उस लेट विंटर्स मून यानी जो इसका चेहरा सर्द मौसम के आखिरी दिनों वाले चांद की तरह यानी हल्का पीला और सफ़ेद दिखाई दे रहा था, यानी जो
विंटर सीजन में कि आखिरी दिन में कि आखिरी दिनों में जबकि चांद यानी चांद कैसा होता है, हल्का और पीला और सफ़ेदी दिखाई देता है, ऐसा ही उसकी माँ का चेहरा दिखाई दे रहा था। इसके बाद फेमिलियर एक माई चाइल्डहुड स्फीयर, फेमिलियर एक माई चाइल्डहुड स्फीयर, बट ऑल आई सेड वाज सी यू सून अम्मा, सी यू सून अम्मा। तो यहाँ पर शायरा ने अपने बदन में एक प्राणा जाना पहचाना दर्द महसूस किया, यानी प्राणा फेमिलियर एक माई चाइल्डहुड स्फीयर, यानी अब यहाँ पर शायरा को अपने बचपन का यानी वो जाना पहचाना वो दर्द याद आता है। बट ऑल आई सैड वॉज, मगर शायरा ये दर्द इसी तरह का था जो वो अपने बचपन में महसूस किया करती थी जब इस पर कोई डर छाया हुआ था, फिर भी इसने अपनी माँ से कोई लफ्ज़ नहीं कहा। यानी बट ऑल आई सैड वॉज, लेकिन सिर्फ और सिर्फ जो शायरा यानी कमला दास अपनी माँ से कहती हैं सी यू सून अमा, अमा या मदर मैं आपसे जल्दी मिलूँगा, ने कहा, इसने सिर्फ इतना ही कहा तुमसे फिर जल्दी मिलूँगी। सिर्फ जो काम इसने किया वो ये था कि वो यानी बट सून अमा ऑल आई डिड वॉज, यानी जो सिर्फ़ और सिर्फ कमला दास ने यानी एयरपोर्ट पर यानी अब माँ से रुखसती होने के बाद जो उसने किया वो सिर्फ इतना किया, वो मुस्कुराती स्माइल एंड स्माइल एंड स्माइल, वो मुस्कुराती और मुस्कुराती और मुस्कुराती रही। यहाँ पर इसका मतलब ये नहीं है कि यहाँ पर मुस्कुराने का मतलब है, ये है ये यानी इस ख्याल को जाहिर करते हैं कि जो जवान लोग अपने बड़े बूढ़ों के लिए हमदर्दी तो महसूस करते हैं लेकिन इसे मुनासिब ढंग से जाहिर नहीं करते। लेकिन यहाँ पर कमला दास ने अपनी माँ को ये महसूस नहीं किया कराया कि यानी उसको वो दुखी हो गई हैं अपनी माँ को देखकर, क्योंकि उसकी माँ यानी बूढ़ी हो चुकी है, यानी अब वो बिल्कुल यानी उसको किसी भी वक़्त वो मर सकती हैं, यानी 10 दिन के बाद या महीने के बाद या साल के बाद या 2 साल के बाद 4 साल के बाद, यानी अब बढ़ापे की तरफ उसकी वो रवा दवा थी, यानी उसको तो अब बिल्कुल मरना है उसको लग रहा था कमला दास को, इसलिए वो दुखी हो गई थी। लेकिन माँ को न महसूस करने के लिए उसने लास्ट पर यानी उसने क्या किया, वो मुस्कुराती और मुस्कुराती और मुस्कुराती रही और अपनी माँ को सिर्फ ये कहा कि अम्मा मैं आपसे जल्दी मिलूँगा। तो इसके बाद यहाँ पर जो एक्सप्रेशंस जो यहाँ पर इस इंसिडेंसेस से इन लाइनस से या वर्ड्स या एक्सप्रेशंस हमें नए मिले आए हैं तो वो मैंने यहाँ पर नीचे दर्ज लिखे हैं इनकी मीनिंग। डोज में फिर रिपीट करता हूँ, एक मैंने बताया आपको पहले ही, डोज का मतलब टू हैव ए लाइट स्लीप यानी हल्की नींद आना, एशन यानी पेल यानी जरद, कॉर्पस ए डेड बॉडी लाश को कहते हैं, स्प्रिंटिंग रनिंग रन फास्ट यानी तेज़ी से भागना, जैसे कि पौधे या दरख्त जो उसने अपनी गाड़ी की खिड़की से जब उसने बाहर नज़र दौड़ाई कमला दास ने, तो उसने यानी उन छोटे छोटे दरख्तों को तेज़ी से भागते हुए देखा। स्पेलिंग टू काज टू फॉलो या मुँह इन्हें बहुत तेदाद में यानी निकलना, जैसे कि बच्चों को उसने अपनी गाड़ी की खिड़की से देखा, वो अपने घरों से खुशी खुशी बहुत तेदाद में घरों से बाहर आ रहे थे। यानी वैन का मतलब है कलरलेस या वीक यानी कमज़ोर। फेमिलियर एक यानी वेल नोन पैन यानी जानी पहचाना दर्द,
इसी तरह से सी यू सून, सी यू सून मीन्स होप टू मीट यू अगेन सून, ये उम्मीद है मुझे मैं आपसे जल्दी मिलूँगी। तो ये थी यहाँ पर इसकी ये वोकैबुलरी या इसकी जो वर्ड्स एंड देयर सजेशंस, एक्सप्रेशंस एंड देयर सजेशंस। इसके बाद आपके लिए असाइनमेंट मैंने यहाँ पर दिया है, इस असाइनमेंट को आप इंशाल्लाह मुझे लगता है कि आपने पूरी तरह से इस नज़म को यानी इस पोइम को समझ लिया होगा। तो इस असाइनमेंट को यानी ये यहाँ पर एक एक्सट्रैक्ट है, इसमें लाइन्स फ्रॉम 9 to 16 आप देखेंगे पोएम में, लाइन्स फ्रॉम 9 to 16 इनको पढ़ना है बड़ी होशियारी के साथ या समझदारी के साथ एंड कंप्लीट द फॉलोइंग समरी, इसके बाद इस समरी को कंप्लीट करना है। आफ्टर रीचिंग द यानी ये इन लाइन्स की समरी है, यानी 9 to 16 जो लाइन्स हैं इनकी समरी है। इसमें पिछली बार जो हमने इसे स्नो ड्रॉप्स की पोएम पढ़ी है उसमें भी इसी तरह से मैंने आपको एक समरी दी थी और उस समरी के गैप्स को फिल करना था, उसमें भी एक एक्सट्रैक्ट था, उसमें भी मैंने लाइन्स बताई थी किस कौन कौन से लाइन्स हैं इसमें, जैसे कि इसमें भी 9 से 16 तक जो लाइन्स हैं इन लाइन्स को पढ़ना है, यानी इनकी एक्सप्लेनेशन आपको समझ में आई होगी, तो आप इन गैप्स को यानी आप इनको किसी मुश्किल के बगैर आसानी के साथ इनको आप फिल कर सकते हैं। मैं इसको पढ़ूंगा इस समरी को, आफ्टर रीचिंग द, तो पहली यहाँ पर गैप रखी गई है ए, द पोइट वेंट थ्रू सिक्योरिटी चेक, हर मदर वॉज स्टैंडिंग, फिर यानी दूसरी गैप रखी गई है बी पार्ट, यार्ड्स अवे द मदर्स फेस वाज, फिर तीसरी यहाँ पर यानी सी गैप रखी गई है, फिर इट वाज एज पेल एज द फेस ऑफ द मून इन द लेट विंटर, द पोइट फेल्ट एन ओल्ड फेमिलियर, तो फिर गैप है इसके बाद डी पार्ट, इन हर बॉडी इट वाज लाइक शी यूज्ड टू फी इन हर इसके बाद फिर गैप है, व्हेन सम फियर ओवरपावर्ड हर येट शी स्पोक नो वर्ड येट शी स्पोक नो वर्ड टू हर मदर, ऑल दैट शी सेड वाज सी यू सून अमा, द ओनली थिंग द पोएट डिड वाज स्माइल एंड डैश, यानी एप यहाँ पर फिर गैप है एप एंड स्माइल। तो अब इसके यानी इसको आपको फिल करना है, तो इंशाल्लाह आपको ये समझ में आई होगी ये पोएम, इसकी एक्सप्लेनेशन तो आप इसको आसानी के साथ कर सकते हैं। तो बाकी आज के लिए इतना ही है, यानी अगले लेसन के लिए खुदा हाफिज़, बाकी वसलाम, अस्सलाम वालेकुम।